नमस्कार दोस्तों, कैसे आप सभी लोग। मेरा नाम है अर्पित, इसका नाम है आयुष। आप सभी लोग देख रहे हैं मास्टरमाइंड। और ये ना कोई वाइन है, ना कोई कुश्ती वीडियोस है, ना कोई डाउनलोड है, ना टॉप 5 गेम्स है। ये है अनबॉक्सिंग। आज हमारे चैनल में पहली अनबॉक्सिंग हो रही है। तो आप क्या बोलना चाहते हैं आयुष? ये अनबॉक्सिंग है कि लेजर एंड एलईडी लाइट के ऊपर। सिर्फ लेजर लाइट है, आप इसे पास से भी देख सकते हैं, जो मैंने यहाँ से दिखा रहा हूँ। ये रेड कलर का लिया है। अगर मैं और भी ये कलर ऑप्शंस में मिलती है, आप देख सकते हैं। और मैंने तो इसे स्टोर से लिया है, तो मुझे ये 75 रुपीज़ की मिल गई है। असल में मैंने नहीं लिया, मेरे दोस्त ने लिया है। तो और अगर देखता हूँ तो मेरे को अमेज़ॉन में भी मैं इसका लिंक दे दूँगा मिला तो। और इसकी सेल एवरेज है, आयुष बताएंगे। इसकी सेल एवरेज है सेल AG 313 इन CLR44। और हम इसे बस अनबॉक्स करने के लिए ले रहे हैं, हम इसे यूज़ नहीं करने वाले ज़्यादा, क्योंकि लेज़र लाइट बहुत हार्मफुल होती है। अगर ये आँख में चली जाए तो बहुत प्रॉब्लम होती है। इसमें भी लिखा है डू नॉट अप्लाई ऑन आइज। और इसको आप देख सकते हैं। आप नहीं देख पा रहे होंगे, रुकिए, नहीं देख पा रहे होंगे, कोई बात नहीं। तो मैं आपको, वैसे हमारा थोड़ा कैमरा थोड़ी अच्छी क्वालिटी का नहीं है, क्योंकि हम इसे मोबाइल से शूट करते हैं, क्योंकि अभी मैं स्मॉल यूट्यूबर हूँ। फिर भी कहूँगा तो DSLR लूँगा, पता नहीं। और हम इसी की अनबॉक्सिंग करने वाले हैं। आज ग्रीन डे, देखिए हम लोग दोनों ने ग्रीन पहना है। और पैंट है मेरा ब्लू, इसका भी ब्लू। और इसको 12 साल से ऊपर के ही ले, और इसे किसी के आँख में ना मारे, बस हमारी यही है। तो हमारी अनबॉक्सिंग स्टार्ट होती है। हम लोग अपनी अनबॉक्सिंग शुरू करते हैं। अभी हमारी स्टार्ट होने वाली है इसकी पहली अनबॉक्सिंग। तो मिस्टर आयुष खोल लीजिए। ओके, तो पहले आप जब इसे खोलेंगे तो आपको इसके साथ आपको मिलेगी 3 बहुत क्वालिटी की बैटरी, और आपको ये भी मिलती है आपको इसमें, जिससे आप कीचेन जैसे यूज़ कर सकते हैं। हाँ। और ये आपको कोई टॉय नहीं है, आप इसे कुछ प्ले नहीं खेल सकते किसी के। और ये 3 सेल्स है, ये देख लीजिए, ये सेल्स घर लाते हैं। तो आप ये 3 सेल्स को भी देख ही सकते हैं। और अब हमारा आता है मेन लेजर लाइट। दिखने में बहुत और स्टाइलिश नीचे है, करिए, दिखने में बहुत स्टाइलिश है और अच्छी भी दिख रही है, और ये चमकती भी बहुत है। हाँ। वैसे तो ये लेज़र लाइट रात में बहुत अच्छे से काम करती है, और इसकी बनावट थोड़ी अच्छी नहीं है, क्योंकि और क्वालिटी भी इसमें जो मेटल यूज़ किया गया अच्छा नहीं है, और पेंट भी, क्योंकि ये थोड़ी चालू क्वालिटी की है और मेड इन चाइना है। और इसे इसलिए एक बार बता दें कि सारे लेज़र टॉर्च इसके ही आते हैं, कुछ अच्छे वाले इसके आते हैं। थोड़ा पीछे करो। तो अब हम इसे देखेंगे, अब इसमें हम सेल कैसे डाल सकते हैं। तो मिस्टर आयुष हम बताइए। तो पहले आपको इसे खोलना है, फिर आपको एक सेल लेनी है और उसे उल्टा इसके अंदर भरना है। और आपको ऐसे, अगर ये सीधी ना जाए तो इसे ऐसे, अरे मुझे माफ़ कीजिएगा दोस्तों, ये थोड़ी, और ऐसे करके अंदर डालनी है, उल्टा अंदर डाल दें। और फिर उसे, और ऐसे मैंने अपनी 3 सेल्स डाल दी है, और अब मैं इसे बंद कर रहा हूँ। और फिर इसे ऐसे करके बंद कर दीजिए और टाइटली बंद कीजिए। और फिर आपको अगर इसे किचन जैसा यूज़ करना है तो आप इस हुक को खोलिए, अंदर से ऐसे डालिए। और दोस्तों अब हम बताएंगे इसका ये रूप कैसा है। तो दिखाते हैं कि अब ये यूज़ कैसा रिफ्लेक्शन देता है। ये गाइस आप देख सकते हैं लेज़र लाइट बहुत अच्छी ही काम कर रही है। वैसे तो ठीक ठाक है, हम और इसे इतना नहीं कह सकते कि ये बहुत ही अच्छी है। हाँ, क्योंकि वो उतनी भी अच्छी नहीं है, लेकिन इसकी एक बात खास है कि ये रिफ्लेक्शन दूर तक देती है बहुत। और इसके अंदर टॉर्चेस भी है। हाँ, वो तो अभी आपको दिखाने वाले हैं। ये एक ब्लू लाइट है, ये देखिए, ये ब्लू लाइट छोड़ती है। फिर उसके बाद इसमें एक टॉर्च है। फिर और वापस आप अगर इसे फंक्शन बंद करते हैं तो इसके अंदर एक लेज़र लाइट है। आपको इसके अंदर 3 चीज़ मिला है। थोड़े ही पैसों में आप बहुत अच्छी चीज़ खरीद सकते हैं। अगर आप किसी को अपनी भूत की कहानियाँ सुना रहे हैं तो आप ये ब्लू नैनो लाइट यूज़ कर सकते हैं डरावने दिखने के लिए। और अगर आप किसी कैंपेन में जा रहे हैं तो सबसे छोटी टॉर्च
आप इसे यूज़ कर सकते हैं। लेकिन ये थोड़ी अच्छी मेटल क्वालिटी, मतलब ये वो छोटे प्लास्टिक टॉर्च से अच्छी है, क्योंकि छोटे प्लास्टिक टॉर्च जल्दी टूट जाते हैं, और लेकिन ये वाली जल्दी ख़राब नहीं होती। और एक चीज़, अगर आपको अपनी बिल्ली को खिलाना है तो आप इस LED लाइट से इस लेज़र लाइट से खिला सकते हैं। लेकिन एक बात ध्यान में रखिए, ये लेज़र लाइट बहुत ही खतरनाक है। आप इसे अगर आँख में डालेंगे तो आपको बहुत प्रॉब्लम हो सकती है, या फिर आपकी आँखें भी जल सकती है। इसलिए प्लीज़ इसे मत खेलिए। ये बस एक अनबॉक्सिंग थी, और इसे 12 ईयर्स के ऊपर के ही लोग यूज़ कर सकते हैं, नीचे के नहीं। और ये मैं सारे पेरेंट्स से कहना चाहता हूँ कि ये वीडियो हम वॉयलेंस फैलाने के लिए नहीं, अच्छाई के लिए बना रहे हैं। हमारी फर्स्ट अनबॉक्सिंग है, तो प्लीज़ इसे लाइक और सब्सक्राइब दोनों कीजिएगा। थैंक यू वेरी मच। ये मैं आयुष सिंह फ्रॉम मास्टर माइंड।